यह एक शू रैक है और हम आपको बताएंगे कि इसे सेटअप कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसे ओपन करते हैं। इसमें हमें मिलते हैं 3 साइज के पाइप। पहला 54 सेंटीमीटर, दूसरा 24.5 सेंटीमीटर और तीसरा है 17 सेंटीमीटर। इसके अलावा कुछ कनेक्टर्स भी मिलते हैं और एक A4 सेट यानी इसका कवर है। अब हम आपको बताएंगे कि इसे सेटअप कैसे करना है। सबसे पहले 54 सेंटीमीटर के पाइप को दोनों तरफ शेल्फ में लगाएंगे। अब कनेक्टर्स को चारों कॉर्नर्स पर ऐसे फिट कर देंगे। इसके बाद 24.5 सेंटीमीटर वाले पाइप को कनेक्टर्स में इस तरह से फिट कर देंगे। इसी प्रकार हम बाकी शेल्फ भी तैयार कर लेंगे। शेल्फ तैयार होने के बाद सबसे छोटा पाइप जो 17 सेंटीमीटर का है, उसकी सहायता से इन सभी शेल्फ को जोड़ देंगे। सारे शेल्फ को पाइप के साथ जोड़ने के बाद इसके कवर को इस तरह से इसके ऊपर लगा देंगे और जिप की सहायता से इसे लॉक कर देंगे, जो बाहर की गंदगी को इसके अंदर जाने से रोकता है। यह हमारा A4 साइज का शू रैक तैयार है। इसी प्रकार से हम A3 से लेकर A6 साइज तक के शू रैक तैयार कर सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं आपको यह तरीका समझ आया होगा। धन्यवाद।